Morning, sir. All right. Hi, everyone. Good morning. Good morning, Shreya. Hi, Pallavi. Hi, Arnav. Can everyone hear me and see the screen? Wonderful. All right. Now, as of now, I have kept everyone on force mute because right now when students are joining in, they create a lot of disturbance. And looking at the number of participants, yeah, I think most of the students have joined in, so we can begin our discussion for the day. So we are going to start with the atomic structure chapter. And the way in which I'm going to teach you, ye maine aap logon ko last class mein bhi bataya tha, right, that I have these notes written in front of me, and I will be taking you through these notes and explaining points one by one. And in the meantime, I will be also scribbling more and more on this screen in front of you. And while doing so, I might not give you the time to copy the entire thing. Okay? So don't worry about it, because I am going to send the PDF. I am going to send these notes across post our session. Okay? So I hope everyone is aware. However, that does not mean that you sit aram se, like without any pen and paper with you, without any proper support, like bed pe lete hue ho aur TV chal raha hai aur like laptop saath mein hone, waisa mat karna. I need your complete attention, and I need you to be ready with a pen and paper, so that in between, if I ask you to solve certain questions, if I ask you to copy certain formula which can be applied in certain questions, to aap ready raho. ठीक है. हाँ, नाउ रिगार्डिंग अनदर क्वेश्चन दैट आप लोगों को बीच में अभी कुछ भी डाउट आएगा, समथिंग यू वुड वांट टू आस्क, तो आप चैट पे डाल सकते हो और यू कैन रेज योर हैंड ऑन द जूम एंड आई अनम्यूट यू. ठीक है, सो वंस यू रेज योर हैंड, आई अनम्यूट यू, यू कैन आस्क योर क्वेश्चन एज वेल. ठीक है, समटाइम्स I am not able to answer the chat questions because while teaching, the chat isn't in the foreground, it goes in the background. ठीक है, तो अभी कुछ कुछ questions आ रहे हैं, let me quickly spend couple of minutes on those questions. एक एक करके discuss कर लेते हैं. हाँ बोलो अथर्व. सर भाई आपने कुछ start नहीं किया है ना? हाँ हाँ, अभी बस start ही कर रहे हैं. ठीक है, ठीक है सर. बोलो आशुतोष. सर हम लोग ये सब बेसिक से पूरा जाने वाले हैं ना? हाँ हाँ हाँ, राइट. ओके सर, थैंक यू सर. बोलो सुदर्शन. सर दिस लाइक व्हाट एवर दो सम्स यू विल गिव दैट वी हैव टू राइट इन द रफ नोटबुक, राइट? लाइक नॉट द क्लास नोट्स, राइट? हाँ हाँ, सो अभी जो है वो आप रफ में कर लो, क्योंकि आफ्टर आई विल सेंड दिस पीडीएफ अक्रॉस. So you will have to anyways make that as a class notebook. Ha, bolo Dishank. Sir, my doubt is that are we getting any study material? Ha, so abhi aap logon ko study material par I will be sharing the soft copy of PACE ka booklet, which has
theory as well as a lot of problem solving for this particular chapter. And then along with this, I will also recommend class 11th ka NCERT textbook, jiska bhi online version available hai. ठीक है, फिर बाद में धीरे धीरे जब प्रिंट्स पे चीजें जाती हैं तब आप लोगों को ऑफलाइन मटेरियल एज इन हार्ड कॉपी मटेरियल भी मिल जाएगा, बट अभी के लिए इट्स ओके टू वर्क विद दैट सॉफ्ट कॉपी मटेरियल ओनली. ऑलराइट देन. हाँ बोलो अनमोल. सर हैव यू मेड द व्हाट्सएप ग्रुप येट? नो नो, आई हैव नॉट मेड द व्हाट्सएप ग्रुप येट, आई विल बी मेकिंग. स्टार्टिंग में मैं दोनों में ही भेजता रहूंगा चीजें, बिकॉज सब ऐड नहीं हो पाते एकदम बिगिनिंग में. ठीक है, एंड स्पेशली उसमें क्योंकि लिमिट रहता है ना 250 समथिंग पार्टिसिपेंट्स का, तो उसमें मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट का नंबर ऐड करिए. ठीक है, आई एम गोइंग टू शेयर दैट लिंक ऑफ द व्हाट्सएप ग्रुप. अब उसमें मम्मी का नंबर, पापा का नंबर, दादाजी का, दादी जी का, सबका नंबर मत ऐड करके बैठ जाना. ठीक है, बिकॉज दिस हैपेंड बिफोर, लाइक एक स्टूडेंट 5-5 नंबर ऐड करके बैठ जाता है. भाई ठीक है, मतलब ऐसा इतना गड़बड़ मत करो, जस्ट ऐड वन नंबर. यस सर, अंडरस्टूड, थैंक यू. ऑलराइट, ठीक है. हाँ मैं भेज दूंगा आप लोगों को अभी एनसीईआरटी कौन सा पढ़ना रहेगा क्लास 11th का केमिस्ट्री का. आई विल सेंड इट इन दैट होमवर्क ओनली, सो डोंट वरी अबाउट. ऑलराइट, सो लेट्स बिगिन दिस डिस्कशन ऑफ एटॉमिक स्ट्रक्चर चैप्टर. नाउ नोटिस करना दैट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ एग्जामिनेशन, जेई एडवांस्ड एज वेल एज जेई मेन्स, this chapter is quite important. Directly इस chapter से definitely हर साल questions आते ही आते हैं mains में as well as advanced में, as well as it becomes an indirect input to many future chapters. Now this chapter is something that you might have studied or discussed in your junior classes to a small extent. Just one moment, sorry. So you would have studied this chapter in your junior classes to a small extent. However, वहां पर आपने basics इस chapter के सीखे होंगे. Whereas in 11th class syllabus, over and above those basics, we also get into the details of quantum mechanical model of this atomic structure. Now, what is quantum mechanical model? This is a model which is superior to the model called Bohr's model of atom, which would have been the model jo aapne shayad apne junior classes mein padha hoga. Now we'll start from the scratch, we'll start from the basics. Yahan pe notice karna, I'll take things in a chronological perspective, like I'll take things in a timeline perspective of how things got discovered, what experiments were done, and as a consequence, what theories got evolved, and help you understand how one theory overcame the drawbacks of other theory, and as a consequence, what were the key learnings that happened. So let's start off with this first one, which is one of the earlier documented understandings of atom. Around 1800, ठीक है, 1805-1806 के आसपास जॉन डाल्टन प्रपोज्ड हिज थ्योरी ऑफ एटम. सो जॉन डाल्टन वाज अ यू नो अ केमिस्ट ऑफ हिज टाइम एंड हैड डन अ लॉट ऑफ रिसर्च इनटू अंडरस्टैंडिंग केमिकल रिएक्शंस बिटवीन कंपाउंड्स, कितने अमाउंट से कितना अमाउंट प्रोड्यूस होगा, कितने अमाउंट से कितना अमाउंट कंज्यूम होगा. ऑल ऑफ दैट वाज समथिंग व्हिच वाज you know analyzed by him, and based on that analysis he presented this postulate, this set of postulates about
atom. However, the thing is that none of these postulates are valid today. Now, what is wrong with these postulates? Ek ek karke, I will like to hear from you only, based on your modern understanding, based on your current understanding. So, sabse pehle point pe discuss karte hain. All right. So we have Adarsh with us. Bolo. Yes. Pehle point ke bare mein. Yes, sir. So, sir, the first point says that matter is made up of small individual particles called atoms. So, sir, now today's vision. So, sir, atoms can be divisible into protons, neutrons, and electrons. So, this point is wrong. Great. Now, apart from this understanding that atoms can be broken down into protons, neutrons, and electrons, which is absolutely correct, there is one more aspect which everyone should be aware about if they aren't, that even protons and neutrons are made up of further smaller particles. Now, what protons and neutrons are made up of, that is not something which is part of this particular chapter. Okay, aapko jaise atom ka structure pata hai ki ek nucleus hota hai aur nucleus ke around electron hota hai. Theek hai, ab is nucleus ke andar neutrons and protons bhi present hote hain. Now, इस चैप्टर में न्यूक्लियस के अंदर क्या है isn't something which we are going to really focus upon, although that is a very very interesting topic in itself, that what is inside the nucleus, what is proton and neutron made up of. However, इस चैप्टर में we will not venture into the details of the nucleus. We will understand that around nucleus electron कैसे present होता है, that is what our atomic structure discussion would be. ठीक है, we'll not get into the nucleus structure. Nucleus के अंदर कैसा structure होता है, ठीक है, although it is an important area of research. Electron is something which is still considered to be elementary. ठीक है, electron isn't found or isn't something that has been found to be made up of anything further smaller. ठीक है, so electron is a fundamental particle. Apart from electron, the only other fundamental particle that we are going to study, that we are going to discuss as part of our syllabus, is going to be photon. ठीक है, photon क्या होगा वो मैं आपको with time बताऊंगा. ठीक है, and apart from this, और जितने भी एलिमेंट्री पार्टिकल्स आप लोगों ने देखे होंगे, सुने होंगे, लाइक देखे तो नहीं होंगे, ऑफ कोर्स यू कांट सी देम विद योर आईज, बट यू माइट हैव रेड अबाउट देम, दोज क्वार्क्स, लेप्टॉन्स एंड ऑल दीज डिफरेंट एलिमेंट्री पार्टिकल्स विच आर पार्ट ऑफ द स्टैंडर्ड मॉडल ऑफ फिजिक्स, उनका डिस्कशन हम लोग अपने इस जेई लेवल के, जेई एडवांस के लेवल के सिलेबस पे नहीं करते हैं. ठीक है, ऑलराइट. Second point is also something where I would want to have a comment from, say we have second hand reads of Dishank. Bolo Dishank. All right, Anmol, aap bolo. Yes, sir. So, sir, the second point is that atoms can neither be created nor destroyed. This means that a chemical reaction is just a simple rearrangement of atoms, and the same number of atoms must be present before and after the reaction. Sir, I think this is correct. All right. So, if I look from the perspective of chemical reactions, yes, sir, then this point holds true. But not nuclear reactions. Right. So, something like N2 plus 3H2 giving 2NH3, right? This reaction. So you can see that two nitrogen atoms were there on the left hand side, two nitrogen atoms are there on the right hand side. Six hydrogen atoms are there on the left hand side, six hydrogen atoms are on the right hand side. So atoms are conserved in chemical reactions. However, if I take the example of nuclear reactions, okay? Nuclear reactions ke liye, this point does not hold true. Nuclear reaction like fission, fusion,
उसमें क्या होता है, एटम्स आर गेटिंग क्रिएटेड आर गेटिंग डिस्ट्रॉयड, राइट? सो दिस पॉइंट डजंट होल्ड ट्रू. ठीक है. यस सर. अच्छा, वन मोर क्विक अंडरस्टैंडिंग. आई थिंक अराउंड सम 30-40 ऑड स्टूडेंट्स हैव जॉइंड इन आल्सो. सो गाइज, यू डोंट नीड टू कॉपी दीज नोट्स राइट अवे. ठीक है. फोकस ऑन द लर्निंग, फोकस ऑन आर इंटरैक्शन, फोकस ऑन आंसरिंग क्वेश्चंस. एंड ये पीडीएफ, ये नोट्स मैं आपके साथ पीडीएफ बना के बाद में शेयर करूंगा आफ्टर क्लास. सो यू नीड नॉट वरी अबाउट इट. ठीक है. I'll be sharing these notes. All right. Coming back to the third point, atom is the smallest particle which takes part in a chemical reaction. Well, इसको तो मैं खुद ही फटाफट ignore कर देता हूँ. This isn't something which is correct because it is electrons that we understand today are the smallest particles which get exchanged or shared when chemical reactions happen. ठीक है. Electrons get exchanged or shared. The fourth point, atoms of same element are identical. This is also incorrect. ठीक है. कौन बताएगा? Let me take a random person. All right. एक साल इतने सारे एंथु बच्चे हैं. वेरी गुड. किसी का नाम इंटरेस्टिंग सा है क्या जो मुझे बोलने में ही दिक्कत आ जाए? जनरली मैं ऐसे ही ढूंढता हूं, बट ठीक है. स्वराज, ये नाम मुझे अच्छा लगा. स्वराज, आप हेलो सर. हाँ हाँ बोलो सर. आइसोटोप्स आर एन एक्सेप्शन टू दिस पॉइंट. करेक्ट. सो राइट, यू हैव स्टडीड अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ आइसोटोप्स एंड आइसोबार्स व्हिच काइंड ऑफ नेग्लेक्ट और व्हिच काइंड ऑफ कॉन्ट्रडिक्ट दिस पॉइंट दैट एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट कैन बी डिफरेंट इन टर्म्स ऑफ देयर साइज एंड मास. द थर्ड पॉइंट व्हिच इज also something that gets contradicted because of the presence of isobars, which are elements of different which are atoms of different elements but have almost the same mass. Okay, slight antar rehta hai but almost the same mass is there, right? And even the last point, okay, yahan pe aap notice karna, atoms of different elements combined in a fixed ratio of small whole numbers to form compounds called molecules. So isme bhi like some parts of it can be contradicted, like atoms combine with different elements to form compounds. Ye to bahut hi simple baat hai. This is something which holds true as well. However, this point which talks about ki fixed ratio of small whole number rehta hai, theek hai, this isn't something which is valid. ठीक है. नाउ व्हाट आई मीन बाय दिस इज, यहां पे नोटिस करना, जैसे फॉर एग्जांपल यहां पर हम लोग H2O देखेंगे, राइट? H2O इज हैविंग हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन. इनका अगर मैं रेशियो बाय मास कैलकुलेट करूंगा, और आपको एटॉमिक मास याद है जूनियर क्लासेस से, ठीक है, देन H2O will have a mass of hydrogen to oxygen in the ratio of 2:16 or 1:8. Now, no matter how H2O is prepared, no matter what source is, rainwater, river water, tap water, or you know, it is prepared by say combustion of hydrogen with oxygen, or it is prepared by acid-based neutralization, doesn't matter. The ratio of mass of hydrogen to oxygen is a simple whole number ratio, that is 2:16. However, if I again take into account isotopes, okay, something like D2O, deuterium use kar liya maine. I hope ye D wala symbol aapko samajh mein aata hai, deuterium ka, right? This is called as heavy water.
Now it has got the same chemical properties. Okay, because isotope hi hai, so it has got the same chemical properties as water only, different physical properties maybe, but they are considered to be like same compounds, chemically speaking. So in case of D2O also, what we find out is that the ratio of isotope of hydrogen, that is deuterium, to mass of oxygen, this gets changed. Ye kitna ho jayega? This will become 4:16. Okay, so it isn't the same mass ratio. So it isn't the same fixed ratio. Okay, fixed word jo hai, wo kind of hamare liye ek important point ban jata hai regarding this particular postulate. फिक्स तब रहता है जब मैं आइसोटोप्स का डिस्कशन नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, देन इट होल्ड्स ट्रू कि हाँ हम आइसोटोप्स डिस्कवर नहीं हुए तो यस H2O विल हैव द सेम रेशियो ऑफ हाइड्रोजन टू ऑक्सीजन इररेस्पेक्टिव ऑफ इट्स सोर्स एंड मेथड ऑफ फॉर्मेशन. बट इफ वी टेक इनटू अकाउंट आइसोटोप्स, ठीक है, जैसे हम लोगों ने ऊपर भी डिस्कस किया, देन दिस रेशियो इजंट फिक्स्ड, इट गेट्स चेंज्ड. ठीक है, नाउ अब इसमें मैं आपके क्वेश्चंस एंटरटेन करता हूं. सो आई कैन सी दैट देयर आर कपल ऑफ रेलेवेंट क्वेश्चंस. फॉर एग्जांपल, व्हाट आर आइसोबार्स? ठीक है, सो आइसोबार्स आर एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स दैट हैव द सेम एटॉमिक सेम मास नंबर बट डिफरेंट एटॉमिक नंबर. ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल कार्बन 14, ठीक है, ये एक आइसोटोप है कार्बन का, एंड यू हैव से नाइट्रोजन. ठीक है, नाइट्रोजन का रेगुलर एटम जिसके अंदर 7 प्रोटॉन्स एंड 7 न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, राइट? तो ये डिफरेंट एलिमेंट हो गए, ठीक है, बट दे हैव द सेम मास नंबर. ठीक है, ऑलमोस्ट द सेम mass. So this would be an example of isobar. ठीक है, हम लोग करेंगे, मैं आपको एक लिस्ट ऑफ पॉइंट्स भी लिखाऊंगा जिसमें डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स आएंगे, आइसोटोप, आइसोबार, आइसोटोन, आइसोस्टर्स, वो सब आएंगे, मैं लिखाऊंगा आपको. हाँ हाँ, सो और भी आपके डाउट्स रहेंगे आई एम श्योर. जैसे एक और इंटरस्टीशियल कंपाउंड का नाम लिया है आर्यन ने. वेल यस आर्यन, दोज आर इंटरस्टीशियल कंपाउंड्स विच आर एक्चुअली क्रिस्टलाइन कंपाउंड्स जिसके अंदर डिफेक्ट्स आ जाते हैं, वो आप करोगे डिस्कस. हम लोग उसके बारे में एक और चैप्टर रहेगा तब उसके बारे में बात करेंगे. ठीक है, ऑलराइट, सो ये तो बेसिक था डाल्टन्स थ्योरी ऑफ एटम के ऊपर. लेट्स मूव फॉरवर्ड, ठीक है, सम ईयर्स डाउन द लाइन. तो यहां पर अब आप नोटिस करना, ये 1800s के अराउंड चल रहा था. ठीक है, दिस इज समवेयर अराउंड 1800s, बिगिनिंग 1800s, वेयर डाल्टन प्रपोज हिज थ्योरी ऑफ एटम. नाउ इसके बाद में 3-4-5 डेकेड्स तक इनफैक्ट नो वन रियली बॉदर्ड टू अंडरस्टैंड एक्चुअली द डेप्थ ऑफ व्हाट एटम वॉज मेड अप ऑफ. People weren't interested that much into getting into understanding intricacies of what atom is made up of. Us time par the area of research, the main area of research that was going on was electricity and magnetism. And a lot of scientists were performing experiments in that domain only, the area of electricity and magnetism. And it was actually an experiment that was designed to study the conduction of gases at low pressures that led to discovery of subatomic particles, especially electron. We call this experiment as cathode ray tube experiment. Now ye experiment aap logo ne junior classes mein dekha hoga, theek hai, but ek bar isko thoda depth mein samajhne ki koshish karte hain over and above what happened exactly when we were looking at this experiment.
सो इसका सेटअप आपके सामने है, ठीक है। सेटअप कैसा है, यहाँ पर एक ग्लास ट्यूब है, ठीक है। ग्लास ट्यूब के अंदर एयर था, अब उस एयर को हम लोग जो कि नॉर्मल 1 एटमॉस्फेयर के प्रेशर पे होगा, उसको हम लोग लो प्रेशर पे लेके आते हैं। कैसे लो प्रेशर पे लेके आते हैं, वी रिमूव द एयर आउट ऑफ दिस वेसल, आउट ऑफ दिस ग्लास ट्यूब, ठीक है। यहाँ पे एक वैक्यूम पंप लगा देते हैं ताकि अंदर प्रेशर कम हो जाए। देन इस ट्यूब के दोनों एंड्स पर वी हैव इलेक्ट्रोड्स, एक तरफ कैथोड है और एक तरफ एनोड है, ठीक है। हाउ डू वी डिफाइन कैथोड एंड एनोड, वी कनेक्ट देम टू अ हाई पोटेंशियल सोर्स। तो उसके नेगेटिव टर्मिनल से जो रॉड कनेक्टेड होती है, जो प्लेट कनेक्टेड होती है, उसको कैथोड बोलते हैं। उस पोटेंशियल डिफरेंस के पॉजिटिव टर्मिनल से जो इलेक्ट्रोड कनेक्टेड होती है उसको हम एनोड बोलते हैं, ठीक है। नाउ व्हेन दिस अपैरेटस वाज स्विच्ड ऑन, ठीक है, हाई पोटेंशियल डिफरेंस अराउंड 10,000 वोल्ट्स का पोटेंशियल डिफरेंस वॉज अप्लाइड एंड अ स्ट्रेंज ग्रीन ग्लो वॉज ऑब्जर्व्ड ऑन द ग्लास वॉल्स इन दिस सेटअप, ठीक है। दिस ग्रीन ग्लो वॉज समथिंग विच अराउज द क्यूरियोसिटी ऑफ द साइंटिस्ट एट दैट पॉइंट इन टाइम, दैट ये आखिर है किसकी वजह से। नाउ टू हेल्प यू बेटर अंडरस्टैंड इट, ठीक है, थोड़ा सा ऑनलाइन मोड का एक एडवांटेज है दैट आई कैन शो यू सम इंटरेस्टिंग वीडियोज। सो आई हैव दिस वीडियो इन फ्रंट ऑफ मी, ठीक है, विच इज एन एक्चुअल कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट कंडक्टेड। तो जस्ट गिव मी अ मोमेंट, आई विल पुट दिस अप ऑन द स्क्रीन फॉर एवरीवन टू जस्ट। All right. So you have this actual CRT tube का, cathode tube का experimental setup in front of you. ठीक है? मैं एक बार quickly आपको explain कर देता हूँ। यहाँ पर आप notice करोगे तो ये glass tube है हमारा, ठीक है। This big blue thing is the vacuum pump. So it is going to suck the air out of this glass tube. It is going to reduce the pressure inside. And behind this ग्लास ट्यूब यहां पर यू हैव अ जनरेटर, ठीक है। दिस इज व्हाट क्रिएट्स द हाई पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। अब इस सेटअप को ऑन करा जाएगा, ठीक है। इसमें मैं आपको बता देता हूं क्योंकि मैंने ये वीडियो पहले देखा हुआ है, ये लेफ्ट हैंड साइड जो है ये कैथोड है और राइट हैंड साइड जो है वो एनोड है, ठीक है। आपके पर्सपेक्टिव से आप देख रहे हो, लेफ्ट वाली कैथोड है, राइट वाली एनोड है, ठीक है। अब ये एक्सपेरिमेंटल सेटअप को ऑन करेंगे, ठीक है। थोड़ा सा लैग आएगा आपको वीडियो में, बट दैट्स ओके, आई विल पॉज एट द रेलेवेंट फ्रेम्स, ठीक है। ये जनरेटर है, दिस इज गोइंग टू क्रिएट अ हाई पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 10,000 वोल्ट्स। सो दिस इज द जनरेटर बीइंग स्विच्ड ऑन, ठीक है। ये ट्यूब के अंदर नहीं हो रहा है ये स्पार्क, ये जनरेटर काम कर रहा है, ठीक है, उसके पीछे की अंडरस्टैंडिंग है। अब दे विल ब्रिंग द ट्यूब इन फोकस, ठीक है। लाइट रूम की बंद कर दिए ताकि क्लियरली दिखे, ठीक है। सो दिस इज व्हाट इज नाउ हैपनिंग इनसाइड द ट्यूब व्हेन हाई पोटेंशियल डिफरेंस हैज बीन अप्लाइड। देयर इज अ स्ट्रेंज पिंक ग्लो दैट इज सीन इन द बिगिनिंग, ठीक है। नाउ द एयर इज गेटिंग सक्ड आउट, ठीक है। यू कैन सी यहां पर ये जो वैक्यूम पंप लगा हुआ था, दिस इज गोइंग टू सक द एयर आउट ड्यूरिंग दिस प्रोसेस, ठीक है। ऐसा जरूरी नहीं है कि हम लोग ड्यूरिंग दिस प्रोसेस एयर सक आउट करें, आप पहले भी कर सकते थे, ठीक है। यू कुड हैव वैक्यूम ट्यूब्स ऑल्सो, इनफैक्ट वैक्यूम ट्यूब्स आर द वंस विच आर यूज्ड इन द मॉडर्न सेटअप। उसमें ऐसा नहीं है कि ऑन द गो यहाँ पर पहले यू नो एयर सक आउट करते हैं, ठीक है। एंड नाउ व्हेन इनफ एयर हैज बीन रिमूव्ड, ठीक है, लो प्रेशर हैज बीन क्रिएटेड, a strange green glow is observed in the tube, ठीक है। ये आप नोटिस करोगे यहां पर a strange this green glow is observed in the entire tube. Now this glow
is something which aroused the curiosity of the scientists at that point in time, that ye achanak green glow kahan se aaya hai, kaise aaya hai, right? So they started modifying this cathode ray tube experiment to study this green glow. ठीक है, अभी आप अपने doubts को hold करके रखो. I will take them one after the other. See, I can't take doubts in between because that disrupts the flow. ठीक है, so hold your doubts for now. Now, what kind of modifications did they start to do? So यहाँ पर आप notice करोगे, the first modification which they did was that they placed an object between the cathode and the anode. ठीक है, जैसे यहां पर आप देखोगे ये ऐसा मेटल का क्रॉस प्लेस कर दिया है. एंड द ऑब्जर्वेशन दैट केम आउट वाज दैट अ शैडो ऑफ दिस क्रॉस वाज फॉर्म्ड ऑन द ग्लास वॉल बिहाइंड एनोड. राइट, सो व्हाट इज द कंक्लूजन दैट कैन बी मेड आउट ऑफ दिस? इट कैन बी मेड आउट दैट दिस ग्लो is because of certain rays, okay, which are traveling from cathode towards anode. Tabhi to anode ke piche shadow bana. So this glow is because of these rays which are traveling from cathode towards anode. And because the shadow is formed instantaneously without any time delay, we can understand that these rays are traveling at really, really high speeds in straight lines. ठीक है, नाउ बेस्ड ऑन दिस इन रेज का नाम रखा गया कैथोड रेज. ठीक है, हम लोग इतनी देर से बोल रहे हैं सीआरटी स्टैंड्स फॉर कैथोड रे ट्यूब. सो ये कैथोड रेज का नाम कैथोड रेज इसलिए दिया गया बिकॉज दे वर कमिंग फ्रॉम कैथोड टुवर्ड्स एनोड. नाउ after this another modification was done. ठीक है, what was that modification? यहाँ पे notice करना, a thin or a very thin I should say sheet of metal was placed between the electrodes. ठीक है, यहाँ पर कैसा है, यहाँ पर तो एक thick, बहुत ही thick metal cross place करा, उसका shadow बना. But when a very thin sheet of metal, ठीक है, something जैसा आपको याद हो, आपने gold foil scattering experiment में सुना होगा, right, that a thin gold foil, वैसे ही एक बहुत ही thin metal का foil यहाँ पर again was placed between the electrodes. And what was found was that the cathode rays could penetrate through that. ठीक है, वो thin, एकदम thin, यहाँ पर मान लो ये metal cross रखा और metal cross के आगे, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, let me, यहाँ पर भी एक thin sheet of metal place kar diya, but still what we were able to see, the green glow was there and the shadow of this object was forming. That means that this rays, these rays, cathode rays jo hum keh rahe hain, they are different from light rays. Light rays matlab jo day to day rays hum log real life mein observe karte hain, unse different hai, because light rays weren't able to penetrate that thin sheet of metal. Okay, they would have been blocked. But these cathode rays, they were able to pass through. They were able to penetrate. So they were different from light rays. Okay. So that was an important understanding, okay, that this is something new. Now they do another modification. Okay, and this time what they do is that they place a small paddle wheel between the electrodes. ठीक है, what is this paddle wheel? वो मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करता हूं, एक बार एक और वीडियो में आप लोगों के साथ में शेयर करता हूं टू फर्स्ट हेल्प यू अंडरस्टैंड द मॉडिफिकेशन दैट वी आर टॉकिंग अबाउट हियर. जस्ट अ मोमेंट, ये वाला तो मैग्नेट वाला है, हाँ ये वाला, ठीक है, यहाँ पे अभी फोकस करो.
सो अभी इसमें क्या है एक्चुअली, क्योंकि रूम अच्छे से लिटअप करा हुआ है तो इतना क्लियरली दिखेगा नहीं, ठीक है, बट वॉट वी आर सेइंग इज इसमें द इलेक्ट्रॉन बीम, ठीक है, इलेक्ट्रॉन तो नाम काफी बाद में आया था, तो कैथोड रे की बीम जो है इट इज हिटिंग अ पैडल व्हील. व्हाट इज अ पैडल व्हील? सो इट इज लाइक अ स्मॉल व्हील प्लेस्ड बिटवीन इलेक्ट्रोड्स विच कैन फ्रीली मूव. ठीक है, तो यहाँ पे आप नोटिस करोगे, लेट मी जूम इन अ बिट मोर. ठीक है, तो यहाँ पर एक तरफ इलेक्ट्रोड है, दूसरी तरफ दूसरा इलेक्ट्रोड है. ठीक है, जस्ट गिव मी वन मोमेंट. हाँ, सॉरी गाइस, सो यहाँ पर ये कैथोड रे का सेटअप है और यहाँ पर आप बीच में नोटिस करोगे, कैन यू सी दिस ऑब्जेक्ट रोटेटिंग? ठीक है, मूव करता हुआ ऑब्जेक्ट आपको दिखेगा. तो दिस इज एक्चुअली अ पैडल व्हील दैट दे हैव सेटअप. ठीक है, अब दिस गाय कैन चेंज व्हाट कैथोड एंड एनोड इज, पोलैरिटी चेंज कर सकता है. ठीक है, सो यहाँ पर अभी नोटिस करना, राइट नाउ द पैडल व्हील इज गोइंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. ठीक है, दैट मींस इधर लेफ्ट हैंड साइड कैथोड है और राइट हैंड साइड एनोड है. ठीक है, एंड देन दिस पैडल व्हील इज स्ट्रक बाय द पार्टिकल्स, इज स्ट्रक बाय द कैथोड रेज, एंड एज अ कॉन्सिक्वेंस देयर इज अ मैकेनिकल मोशन दैट इज हैपनिंग. ठीक है, ऑल्दो आपके और भी काफी सारे क्वेश्चंस होंगे, बट अभी के लिए द फोकस ऑफ ऑब्जर्वेशन इज दैट बिकॉज ऑफ दीज रेज देयर इज दिस मैकेनिकल मोशन दैट इज हैपनिंग. नाउ द कंक्लूजन विच गेट्स ड्रॉन, ठीक है, यहाँ पे नोटिस करना, द कंक्लूजन विच गेट्स ड्रॉन बेस्ड ऑन दिस मॉडिफिकेशन इज दैट द कैथोड रेज आर मेड अप ऑफ सर्टन पार्टिकल्स. ठीक है, ये पार्टिकल्स जो है दे आर स्ट्राइकिंग the paddle wheel, ठीक है, transferring momentum as a consequence of which the paddle wheel is undergoing motion. ठीक है, although इसका ज्यादा depth और ज्यादा clear understanding बाद में समझ में आया, ठीक है, but उस time पर जो conclusion scientist ने draw किया था that you know this paddle wheel is undergoing mechanical motion and it is because of these cathode ray particles. Now this is something jo particles ka naam us time pe rakha gaya called as cathode ray particles. Abhi tak electron word coin nahi kiya gaya tha. Theek hai, now this increase the curiosity of scientists even more that they wanted to understand that what is this particle, what is this cathode ray particle which is coming out in this experiment. So they started to do certain more modifications to study what this particle or cathode ray tube particle was, and the modification which they did was that they applied external electric and magnetic field. ठीक है, सो यहां पे आप नोटिस करना एज अ सिंपल विजुअलाइजेशन. सो यू हैव दिस सेटअप, यहां लेफ्ट हैंड साइड पे कैथोड है, राइट हैंड साइड पे एनोड है, एंड दीज रेज द कैथोड रे पार्टिकल्स आर कमिंग फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, एंड यहां पर एक ऑब्जेक्ट प्लेस है एंड उस ऑब्जेक्ट का शैडो इज गेटिंग डेवलप्ड बिहाइंड दैट ऑब्जेक्ट ओनली. ठीक है, एंड स्टार्टिंग में ऐसा कोई एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं स्विच ऑन करा गया, ये फिर हम लोगों ने क्या करा, बाद में एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड अक्रॉस द पाथ ऑफ दीज रेज, ठीक है, ऊपर पॉजिटिव प्लेट है, नीचे नेगेटिव प्लेट है, ये एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड स्विच ऑन करा. ठीक है, वी स्विच दिस ऑन, देन व्हाट वी फाउंड वाज दैट ये जो ऑब्जेक्ट का शेडो जो कि उसके जस्ट पीछे बन रहा था, इट गॉट डेविएटेड अ लिटिल टुवर्ड्स the positive plate. ठीक है, तो that means that these rays which were traveling straight, ठीक है, most of them were traveling straight only,
अब बिकॉज ऑफ दिस एक्सटर्नल फील्ड दैट वी हैव अप्लाइड दे गॉट डिफ्लेक्टेड. किस डायरेक्शन में दे गॉट डिफ्लेक्टेड? दे गॉट डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स द पॉजिटिवली चार्ज्ड एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड का प्लेट. व्हाट डज दैट गिव अस द कंक्लूजन? इट गिव्स अस द कंक्लूजन दैट दीज कैथोड रेज और दीज कैथोड रे पार्टिकल्स आर मेड अप ऑफ आर नेगेटिवली चार्ज्ड. ठीक है, दीज कैथोड रे ट्यूब पार्टिकल्स आर नेगेटिवली चार्ज्ड बिकॉज दे आर गेटिंग डिफ्लेक्टेड टुवर्ड्स द पॉजिटिवली चार्ज्ड प्लेट. ठीक है, अभी तक इलेक्ट्रॉन वर्ड कॉइन नहीं हुआ था. These were the basic modifications that were done by the scientists at that point in time to understand what they have discovered. Now, let me show you again the deflection of that electron beam in one of the experimental setups. ये modification वाले में ही हम लोग देखेंगे. Starting में ही यहाँ पर हाँ. So ये वापस से cathode ray tube का setup है. ठीक है, अब इस कैथोड रे ट्यूब सेटअप में आप नोटिस करोगे तो यहाँ पर एक जिंक सल्फाइड की या फिर कोई भी ऐसे फॉस्फोरेसेंस मटेरियल की कोटिंग करी हुई है ऑन द ग्लास वॉल. ठीक है, अगर कोटिंग नहीं भी होती है तो भी ग्लास वॉल ग्रीन ग्लो दिखता है, बट बिकॉज ऑफ दिस कोटिंग एक बहुत ही क्लियर पिक्चर दिखती है ऑफ दिस कैथोड रे पार्टिकल्स का बीम. So notice karna that in this particular modification they are going to use a magnet. ठीक है, electric field तो मैंने आपको बताया, एक magnet भी use कर सकते हैं to deflect these particles. कैसा रहेगा वो आप notice करना. So बहुत ही slight distinction दिखेगा आपको. So यहाँ पर आपने notice करा that this guy brings in a magnet and as a consequence the beam. ठीक है, जो ये बीम का ग्लो दिख रहा है ऑन द फोटोग्राफिक प्लेट बिहाइंड दैट गेट्स डिफ्लेक्टेड. ठीक है, दोबारा देखना. ठीक है, अभी थ्रस्ट दूसरा मैग्नेट उसका लेकर आएगा एंड दिस टाइम द मैग्नेट गेट्स डिफ्लेक्ट, द बीम गेट्स डिफ्लेक्टेड डाउनवर्ड्स. ठीक है, स्लाइट डिफ्लेक्शन दिखेगा. ठीक है, और स्ट्रॉन्ग मैग्नेट लेके आओगे तो और स्ट्रॉन्ग डिफ्लेक्शन दिखेगा. Okay, so this is a magnetic field also deflecting this ray or this cathode ray beam, right? So this, the direction of deflection, okay, the direction of deflection was something which made them conclude that these cathode ray particles are negatively charged, right? Now ye कुछ इंपॉर्टेंट मॉडिफिकेशंस थे 1850s के अराउंड विच साइंटिस्ट डिड एंड अंडरस्टूड अबाउट कैथोड रे ट्यूब पार्टिकल्स. ठीक है, कहानी अभी खत्म नहीं होती है, अभी थोड़ी सी और रहेगी, बट नाउ इज एन ऑपॉर्चुन टाइम वेयर आई कैन डिस्कस योर डाउट्स. आई एम श्योर आप लोगों के बहुत सारे डाउट्स हैं रिगार्डिंग ऑल ऑफ दिस, सो एक एक करके डिस्कस करना शुरू करते हैं. सो रेज योर हैंड. सबसे पहले आई आस्क फ्रॉम किसका हैंड रेज है पहले, रूपेश का. हाँ, लेट मी नो रूपेश, व्हाट्स योर डाउट? सर एक्चुअली आई वांटेड टू गिव द आंसर, आई डिडंट हैव. अच्छा अच्छा, ठीक है तो अभी जिसको डाउट नहीं है अपना हैंड लो कर लो, लाइक यू डोंट नीड टू देन रेज योर हैंड. ठीक है, हाँ बोलो आर्यन. सर कैन यू टेल मी द ऑब्जर्वेशन अगेन, मतलब व्हेन द फर्स्ट मेटालिक ऑब्जेक्ट वाज प्लेस्ड. तो उसका शैडो बन गया ना. सर तो ऑब्जर्वेशन क्या हुआ कि शैडो बना? कंक्लूजन ये था दैट दे वर ट्रैवलिंग फ्रॉम कैथोड टू एनोड. ओके ओके, बोलो आशुतोष. सर माय डाउट गॉट क्लियर. ओके तो फिर हैंड नीचे कर लो ना. हाँ बोलो अमरते. सर आई कुडंट अंडरस्टैंड लाइक हाउ वाज द लाइट प्रोड्यूस्ड. So certain glow, right? Good. So the question that you are trying to answer is कि ये green glow कहाँ से आ रहा है? ठीक है? तो इसके पीछे का background जो है, वो मैं आप लोगों के साथ discuss करूँगा जब मैं Bohr's model के बारे में बात करूँगा. ठीक है?
तो होता कैसा है दैट यू नो व्हेन बोर्स मॉडल, क्योंकि आपको थोड़ा सा आइडिया है उस बारे में, ठीक है, व्हाट हैपेंस इज व्हेन यू हैव एन एटम, ठीक है, एटम में न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, तो बिकॉज ऑफ प्रोवाइडिंग एनर्जी, ठीक है, दैट एनर्जी कैन बी इन फॉर्म ऑफ रेडिएशन, हीट और कोलिजन और वट एवर डिफरेंट वे, ठीक है, हम लोग एनर्जी अगर एटम को प्रोवाइड करते हैं तो उससे क्या होता है, ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं दे कैन जंप बिटवीन दीज ऑर्बिट्स एंड बिकॉज ऑफ दीज जंप्स, आई विल यूज अ टेक्निकली करेक्ट स्टेटमेंट लेटर कॉल्ड एज एक्साइटेशन डी एक्साइटेशन, देर आर रेज, ठीक है, देर आर रेज विच गेट एमिटेड. नाउ दीज रेज कुड बी गामा रेज, ठीक है, सॉरी एक्स रेज, यूवी रेज, ठीक है, विजिबल रेज भी निकल सकती हैं. तो अगर विजिबल रेज में मान लो ग्रीन वाली रेज, ग्रीन वेवलेंथ के करस्पॉन्डिंग रेज निकल रही है तो फिर हमें ग्रीन कलर दिख रहा होगा, ब्लू के करस्पॉन्डिंग निकल रही होगी तो ब्लू कलर दिख रहा होगा, ठीक है. सो दिस इज द अंडरलाइंग बैकग्राउंड बिहाइंड इट, ठीक है, बहुत ही एकदम ट्रिवियल वे में मैंने एक्सप्लेन किया है, ऑल्दो वी आर गोइंग टू कवर इट इन अ लॉट ऑफ डिटेल इन नेक्स्ट सब टॉपिक्स. एंड सो So when you said that the electrons going like also going through the paper, so did you mean that was the electron actually going through that paper? Haan, through the thin foil, through the thin metal foil, they could penetrate. Yes, sir. All right. Then next, Pranav, फटाफट बताओ अपना doubt. प्रणव आपकी आवाज नहीं आ रही है, मे बी समथिंग इज रॉन्ग विद योर माइक्रोफोन. अनमोल आप बताओ. सर आई कुड नॉट अंडरस्टैंड व्हाई दे आर गिविंग द ग्रीन कलर ओनली, व्हाई नॉट एनी अदर कलर. बट डिपेंडेंट ऑन सब्सटेंस टू सब्सटेंस, मतलब इनफैक्ट ऐसा होता है दैट यहाँ पे आप नोटिस करोगे, मतलब इस फोटो में ही अगर मैं जूम इन करके दिखूं आपको, यहाँ पर ऐसा पिंक सा कलर दिख रहा है. यस सर. तो वो जब कैथोड रे मेटल के साथ में टकरा रही होती है तो यहाँ पर ऐसे वायलेटिश पिंकिश सा ग्लो था. वो जो आपने वो पैडल व्हील वाला एग्जांपल देखा था उसमें भी देखा था पिंक सा ग्लो. यस सर था. तो वो जब मेटल के साथ टकराई तो वैसा ग्लो निकल गया, ग्लास के साथ टकराई तो ग्रीन ग्लो निकल गया. तो वो तो इट्स अ पॉइंट टू बी प्रूव बट नॉट समथिंग व्हिच फोकस राइट नाउ. So, because I'm asking this because in our school they had told us that they place a photographic plate because of which there is a green color when the electrons hit it. हाँ हाँ. So see electrons का कोई color नहीं होता, ठीक है, आप electrons देख नहीं सकते. अब जब ये like glass plate को भी strike कर रहे हैं तो green glow emit हो रहा है. But आप अगर phosphorescence या फिर ऐसे zinc sulfide coated भी screen लगाओगे तो और अच्छा दिखता है. हाँ हाँ मैं भेज दूंगा. सो ये जब मैं नोट्स भेजूंगा ना तब आपके नोट्स में एम्बेडेड रहेंगे लिंक, तो यू कैन क्लिक ऑन देम एंड देन एक्सेस दैट. हाँ बोलो शौर्य. सर आई वांटेड टू आस्क वेदर दीस कैथोड रेज एक्चुअली ओरिजिनेटेड फ्रॉम द कैथोड और समथिंग हैपेंड इन द मिडिल एंड दे गॉट अट्रैक्टेड टू द एनोड. सर गुड क्वेश्चन, हम लोग करेंगे अभी डिस्कस व्हाट इज द origin of these cathode rays, right? Because us time par to like the study was to actually study what cathode rays are, theek hai, baad mein samajh mein aaya that iska origin kya hota hai, theek hai. I'll take that up, give me just couple of doubts to be clarified, fir main leta hu question bhi, theek hai. Ha Adarsh. Yes sir. So sir, the video shown the first video shown by you was the cathode ray tube, sir. They were showing that after the potential energy is been there, mm-hmm. so there was a pink color light. So after that, the vacuum pump was act,
activated. So what was happening before the vacuum pump was activated? I didn't understood why was the pink thing coming. करेक्ट करेक्ट वो सेम वही क्वेश्चन का आंसर रहेगा जो अभी थोड़ी देर पहले पूछा था मैं उसी का आंसर आपको देता हूँ ठीक है मैं थोड़ी देर में देता हूँ वेट ओके सर ऑलराइट नेक्स्ट हाँ बोलो मंथन Yes, sir. I had a doubt that why didn't the rays penetrate outside the glass wall and made like created a glow outside as well. देखो ध्यान देना जो rays हैं उनका कोई glow नहीं है. Rays aren't visible. Only when they were striking this glass wall, then glow दिख रहा था. ठीक है? तो अगर मैं वैसे तो ये रेज यू नो ओपेक थिक ऑब्जेक्ट्स को पेनिट्रेट नहीं कर पा रही है ठीक है तो आई एम अज्यूमिंग कि ग्लास को भी पेनिट्रेट नहीं कर पा रही क्योंकि ग्लास इज ऑल्सो थिक ओवर हेयर बट इवन इफ मान लो यहां से कुछ इलेक्ट्रॉन्स या कैथोड रे पार्टिकल्स बाहर निकल के आ रहे होंगे तो पॉसिबल है मतलब वाई इज इन दैट अ पॉसिबिलिटी इट कुड बी अ पॉसिबिलिटी ठीक है बट मोस्ट लाइकली बिकॉज ऑफ द थिकनेस ऑफ द metal sheet or the thickness of the glass tube you can see that those electrons or those cathode ray particles would not be penetrating they are able to penetrate to thin quite thin metal sheets theek hai okay sir bolo aryan sir hello sir ha ha bolo audible yes yes ha So, sir, when we applied electric field, so the rays due to opposite charges, it attracted towards the means positive side. So, when we will apply the magnetic field towards which direction? towards north pole or south pole? हाँ, so ये जो topic रहेगा ना, वैसे मैं इसका answer कर सकता हूँ, but मैं answer इसका करूँगा नहीं, because this is something जो कि आप पढ़ोगे in a chapter called as magnetism. जिसमें आपको बताएंगे दैट हाउ फ्लेमिंग्स रूल आर यूज्ड टू डिस्क्राइब इफेक्ट ऑफ मैग्नेटिक फील्ड ठीक है राइट हैंड रूल रहता है जिससे आपको पता पड़ता है क्या डायरेक्शन रहती हैं ठीक है तो इन सब को अभी मैं डिस्कस नहीं करना चाहूंगा बिकॉज वी आर नॉट स्टडिंग दैट चैप्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म ओके सर ठीक है सर पहला डाउट ये क्या कोई ट्रांसपेरेंट मेटल प्लेस कर देते तो कैसे मतलब रेस निकलती थी फिर सॉरी सर कोई ट्रांसपेरेंट मटेरियल उसमें डाल देते थे उस कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट में एक्सपेरिमेंट क्या रिजल्ट आता था उसका यहाँ पे जैसे क्रॉस है यस सर अगर थिक होगा तो उसके थ्रू अब ये रेस पास नहीं कर रही होंगी वो थिन ग्लास रहेगा तो थिन मेटल फॉइल प्लेस किया था ठीक है क्योंकि थिन ग्लास बना पाना इजंट समथिंग व्हिच इज एन इजी जॉब ठीक है मेटल्स आर मेलेबल तो दे कैन बी ड्रॉन इनटू यू नो और दे कैन बी लाइक बीटन इनटू वेरी वेरी थिन शीट्स ओके सर और सेकंड थिंग ये था कि उसके कुछ परफोरेटेड था क्या एनोड का जो टर्मिनल था फ्लोरेसेंस की सर वो यहां पर तो परफोरेशन की जरूरत नहीं थी क्योंकि ये ट्यूब ही ऐसा बनाया गया था लाइक ये ट्यूब कुछ इस तरीके से है ऐसे इस तरफ बड़ा सा पार्ट है और ये ऐसे एक एनोड बस ये एक रॉड की तरह यहाँ पे लगा दिया तो सर कोई परफोरेशन किया नहीं था उस ट्यूब पर इस वाले में नहीं और एक्सपेरिमेंट्स में करते हैं एनोड के इसमें जस्ट पर ग्लो निकल रही है हाँ हाँ करते हैं ना परफोरेशन किया था कर सकते हैं ओके सर सर मुझे डाउट था नहीं नहीं अभी एक मिनट रुक जाओ Let me take the next one. हाँ बोलो सुहानी. Sir, can you scroll down to the paddle wheel part? हाँ हाँ. Sir, so can you explain what you mean that this indicates that the cathode rays consist of material part? Like how do we infer that from the mechanical energy? So the background behind this was something where the paddle wheel was undergoing mechanical motion. Now for it to undergo mechanical motion, that means there was momentum transfer that was happening. Mm. And
as a base, as a consequence of that, it was understood that there are certain particles which are coming in, which are striking the paddle wheel, transferring that momentum and causing this motion. ठीक है उस टाइम का ये अंडरस्टैंडिंग था बाद में एक्चुअली ये पता पड़ा दैट व्हेन दे डिड द कैलकुलेशंस गिवन द नॉलेज ऑफ मास ऑफ इलेक्ट्रॉन गिवन द नॉलेज ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस गिवन द काइनेटिक एनर्जी और द मोमेंटम विच विद द इलेक्ट्रॉन्स विल बी ट्रैवलिंग तो ये कंक्लूजन समझ में आया कि ये चीज एडअप नहीं कर रही है द मैकेनिकल मोशन इजंट रियली बिकॉज ऑफ द मोमेंटम ट्रांसफर दैट वाज कमिंग from the calculations. बाद में पता पड़ा that it was actually because of a temperature gradient that this motion was happening. तो जो paddle wheel है उसकी एक तरफ race strike कर रही है तो उस तरफ temperature बढ़ जा रहा है ठीक है वहां पर heat हो रहा है heat produce हो रहा है and दूसरी तरफ नहीं हो रहा है तो that temperature gradient is what caused this drift. But वो बात बात की बात है ठीक है उस टाइम पर तो यही लगा कि ठीक है दीज आर मेड अप ऑफ सर्टेन पार्टिकल्स एंड देन दे स्टडीड दोस पार्टिकल्स एंड इनफैक्ट दे वर मेड अप ऑफ दीज पार्टिकल्स व्हिच वर नेगेटिवली चार्ज्ड यस थैंक यू ऑलराइट चलो अभी के लिए इतना डाउट्स मैं ले पाऊंगा ठीक है अभी लेट मी मूव अ बिट फॉरवर्ड अदरवाइज काफी सारा टाइम क्लास में डाउट्स में चला जाएगा सो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अराउंड 1890s ठीक है यहाँ पे अब नोटिस करना अराउंड 1890s दिस कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट वॉज स्टडीड इन अ बिट मोर डिटेल बाय अनदर साइंटिस्ट कॉल्ड जे जे थॉम्सन नाउ जे जे थॉम्सन वॉज अ यू नो रियली फेमस एंड रिनोन्ड साइंटिस्ट ऑफ दैट टाइम because of his work in the field of electricity and magnetism. J.J. Thomson had developed a technique called as mass spectrometry. And what was the outcome of that technique? That technique was useful in studying small, tiny charged particles ka Q by M, charge upon mass ratio. Right, so for example, यहाँ पे आप नोटिस करोगे दैट लेट्स से यू हैव अ स्मॉल लाइक टाइनी टाइनी चार्ज्ड पार्टिकल ठीक है विच इज इन समथिंग दैट यू कैन सी विद योर आईज और यू कैन डिटेक्ट इट लाइक थ्रू नॉर्मल मैक्रोस्कोपिक वेज बट इसको स्टडी करना है ठीक है सो थॉम्सन डिवाइज द टेक्निक विद विच ही कुड स्टडी दिस चार्ज्ड पार्टिकल एंड फाइंड इट्स चार्ज अपॉन मास रेशियो ठीक है तो उस टाइम पर थॉम्सन हैड अप्लाइड दिस टेक्निक ऑन कैथोड रे एज वेल ठीक है तो कैसा सेटअप था यहां पर नोटिस करना द लेफ्ट हैंड साइड इज योर रेगुलर सेटअप ओनली ठीक है यहां पर कैथोड है यहां पर एनोड है एंड दे आर कनेक्टेड टू अ हाई पोटेंशियल डिफरेंस सोर्स ठीक है This much part. अब थोड़ा सा मॉडिफिकेशन ये है दैट ये जो एनोड का प्लेट है उसको परफोरेट कर दिया परफोरेट मतलब उसमें होल कर दिया ताकि कैथोड रेज कुड गो थ्रू द एनोड नाउ ये जो कैथोड रेज अब यहां पे आ रहे हैं they were exposed to an external electric field as well as an external magnetic field. अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था that electric field would deflect the rays because the rays are made up of negatively charged particles, right? ये negatively charged particles से made up है rays. So they are going to get deflected by the electric field as well as by the magnetic field and kitna deflect hoga that was being studied by placing a fluorescent screen and notice the spot where the electron beam or the cathode ray particle beam was striking
अब जो टेक्निक था मास स्पेक्ट्रोमेट्री का, उसमें व्हाट थॉमसन डिड वाज ही अप्लाइड द इलेक्ट्रिक फील्ड एंड द मैग्नेटिक फील्ड इन सच अ मैनर कि उनका डिफ्लेक्शन आपस में कैंसिल आउट कर जाए. ठीक है, तो इसके पीछे का जो बैकग्राउंड है उसमें आप मत जाओ कि कैसे इलेक्ट्रिक फील्ड डिफ्लेक्ट करता है. जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड का तो आपको फिर भी समझ में आएगा कि यहां पर ये पॉजिटिवली चार्ज प्लेट है, ठीक है, तो ये जो नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो उसकी तरफ डिफ्लेक्ट होंगे, बिकॉज यू नो दिस सिंपल कॉन्सेप्ट ऑफ ऑपोजिट चार्जेस अट्रैक्ट ईच अदर. तो इतना तो चलो आपको समझ में आ जाएगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड इसको, लेट्स से कैथोड रे को ऊपर की तरफ डिफ्लेक्ट कर रहा होगा. ठीक है, वैसे ही जो ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये नॉर्थ पोल साउथ पोल जो ये मैग्नेट लगाया है, दिस ऑल्सो डिफ्लेक्ट्स. अब इसका डायरेक्शन कैसे निकालते हैं, यू डोंट बॉदर अबाउट इट. द वे इन विच द मैग्नेटिक फील्ड वॉज अप्लाइड वॉज दैट इट वॉज डिफ्लेक्टिंग द कैथोड रे इन द डाउनवर्ड मैनर. एंड जो ये इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है, मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड है, ठीक है, कितना अमाउंट ऑफ फील्ड लगाया है वो थॉमसन कंट्रोल कर सकते थे. एंड दे फाउंड आउट दैट दे कुड बैलेंस दीज फील्ड्स सो दैट देयर इज नो डिफ्लेक्शन, द इलेक्ट्रॉन बीम गोज स्ट्रेट ओनली. वंस दैट हैपेंस देन दे स्टार्ट डूइंग कैलकुलेशन. कैसी कैलकुलेशन, दैट ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स लग रहा था एंड जो मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स लग रहा था, ठीक है, ये आपस में बराबर हो गए तभी रेज डिफ्लेक्ट नहीं कर रही हैं. एंड देन दे सॉल्व दिस इक्वेशन. ठीक है, क्या था ये इक्वेशन, इसकी मैथ्स में जाने की जरूरत नहीं है आपको, इसके पीछे के फॉर्मूलाज में जाने की जरूरत नहीं है. ये इक्वेशन को सॉल्व करा एंड वॉट वॉज फाउंड आउट, दैट इज समथिंग विच इज very interesting, that is something which you should keep in mind. They found out the charge upon mass ratio of cathode ray particles. Now this charge upon mass ratio which was found out was coming out to be a fixed or a constant value irrespective of the type of gas that was taken, irrespective of the material of cathode or anode that was taken. आप जो भी कॉम्पोजिशंस यहाँ पे चेंज करना चाहो वो चेंज करते रहो, डिफरेंट गैस डिफरेंट मेटल्स, ठीक है, इट इजंट इन्फ्लुएंसिंग दिस चार्ज अपॉन मास रेशियो ऑफ दीज कैथोड रे पार्टिकल्स. दैट मींस दिस ऑब्जर्वेशन हेल्प्ड साइंटिस्ट टू कंक्लूड दैट इलेक्ट्रॉन इज समथिंग विच इज प्रेजेंट, ठीक है, इलेक्ट्रॉन और कैथोड रे पार्टिकल्स, ठीक है, पहले तो कैथोड रे पार्टिकल्स ही नाम था, बाद में इलेक्ट्रॉन नाम रखा गया, दैट दिस इलेक्ट्रॉन इज समथिंग विच इज सब अटोमिक, इट इज प्रेजेंट इन ऑल एटम्स ऑफ ऑल एलिमेंट्स और कंपाउंड्स दैट वी आर सीइंग इन फ्रंट ऑफ अस. ठीक है, दैट इज वेयर इलेक्ट्रॉन गॉट द स्टेटस ऑफ अ सब अटोमिक पार्टिकल. इसके पहले अराउंड 1850s में वी वर कॉलिंग इट कैथोड रे पार्टिकल बिकॉज इट इज व्हाट समथिंग वाज जनरेटेड इन दिस कैथोड रे ट्यूब एक्सपेरिमेंट. ठीक है, अराउंड 1850s 1860s 1880s में अनदर साइंटिस्ट जी जे स्टोनी ही कॉल्ड दीज कैथोड रे पार्टिकल्स, ठीक है, दीज नेगेटिवली चार्ज कैथोड रे पार्टिकल एज इलेक्ट्रॉन्स अराउंड 1880s में समथिंग. Because he kind of connected Faraday's postulate with these cathode ray tube particles. ठीक है, उसके पहले Faraday had studied electricity and he had, you know, postulated that electricity is made up of something tiny negatively charged. But he was never able to isolate it. He was never able to, you know, isolated and presented to world. So G.J. Stoney connected that postulate, connected that statement of Faraday that, you know, this electricity is actually made up of these tiny negatively charged particles only, which we have
seen in the cathode ray tube experiment, and he gave the name electrons. And later, when J.J. Thomson did this experiment, ये around 1890s में experiment हुआ था mass spectrometry का, electron was assigned a subatomic status. That electron is something which is fundamental. It is part of all atoms or molecules present. ठीक है? Now, अब let me answer those questions which some of the students were asking कि सर आखिर ये हो क्या रहा है इसके अंदर, इस कैथोड रे ट्यूब के अंदर आखिर हो क्या रहा है, ये इलेक्ट्रॉन्स आ कहां से रहे हैं, ये कैथोड रे पार्टिकल्स आ कहां से रहे हैं, व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ इट. सो दैट इज समथिंग व्हिच फाउंड आउट, व्हिच वाज फाउंड आउट मच लेटर, बट नाउ वी नो अबाउट इट, सो वी कैन कनेक्ट द डॉट्स. सो नोटिस करना यहां पर, लेट मी टेक यू बैक टू दिस ओरिजिनल पिक्चर. अब इस ओरिजिनल पिक्चर में आप नोटिस करना, देयर वाज सम गैस प्रेजेंट इनसाइड, ठीक है, लो प्रेशर पे थी, बट अ स्मॉल अमाउंट ऑफ गैस वाज प्रेजेंट इनसाइड दिस ग्लास ट्यूब. नाउ एनी नेचुरली फाउंड सैंपल ऑफ गैस वुड कंसिस्ट ऑफ अ वेरी टाइनी और अ स्मॉल फ्रैक्शन ऑफ ions in it. Why? Because that sample of gas would have been exposed to radiations. Radiation like X-rays or UV rays. ठीक है? ये radiation like omnipresent रहते हैं. तो एक sample of air या gas आपने लिया होगा, तो it would have been exposed to these radiations. And what are these radiations? These are basically energy. ठीक है, सम आर हाई एनर्जी, सम आर लो एनर्जी. सो दे वुड हैव स्ट्रक सम गैस पार्टिकल्स, गैस एटम्स और गैस मॉलिक्यूल्स, एंड इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन्स आउट ऑफ देम. ठीक है, यहां पर कोई गैस का लेट्स से एटम प्रेजेंट है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अराउंड इलेक्ट्रॉन, तो ये एक्स रेज, ठीक है, मान लो एक्स रेज या कोई यूवी रे आया होगा, तो इट इज अ चांस, ठीक है, इट इज अ पॉसिबिलिटी दैट दिस एक्सरे वुड हैव इजेक्टेड इलेक्ट्रॉन आउट ऑफ दिस एटम. तो उससे क्या बन जाएगा, एक पॉजिटिवली चार्ज गैशियस आयन एंड इलेक्ट्रॉन. नाउ व्हाट हैपेंस इज दैट बिकॉज ऑफ दिस हाई पोटेंशियल डिफरेंस दैट वी हैव अप्लाइड, ये जो ऑपोजिट चार्जेस क्रिएट हुए, एक आयन और एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ये हाई स्पीड्स पर ऑपोजिट चार्ज्ड प्लेट्स की तरफ मूव करने लग जाएंगे. ठीक है, जो पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन्स है, गैशियस आयन्स है, दे विल स्टार्ट मूविंग टुवर्ड्स द कैथोड, एंड जो नेगेटिवली चार्ज्ड इलेक्ट्रॉन्स है, दे विल स्टार्ट मूविंग टुवर्ड्स द एनोड. अब होता क्या था, दैट बिगिनिंग में अ वेरी वेरी टाइनी फ्रैक्शन ऑफ आयन्स वर प्रेजेंट इन दिस सैंपल, अ वेरी वेरी स्मॉल, अ वेरी वेरी टाइनी फ्रैक्शन ऑफ आयन्स वाज प्रेजेंट, बट अपॉन अप्लाइंग दिस हाई पोटेंशियल डिफरेंस, दीज पार्टिकल्स दे स्टार्टेड ट्रैवलिंग एट हाई स्पीड and they collided with other particles. ठीक है, so मान लो ये जो आयन यहाँ पे प्रोड्यूस हुआ, ठीक है, ये हाई स्पीड पे ट्रेवल कर रहा है, एंड ये एक और एटम के साथ में कोलाइड करता है. ठीक है, तो अगेन बिकॉज ऑफ कोलिजन देर इज अ ट्रांसफर ऑफ एनर्जी, एंड दैट एनर्जी मे लीड, ठीक है, मे लीड इन इजेक्शन ऑफ दिस इलेक्ट्रॉन, which can again form ion and alag se electron. To ye kya ho gaya, ye chain reaction ki tarah ho gaya, ye jo ion bane ye fast speed pe move karte hue dusre atom se strike kar rahe hain aur unko ion banate ja rahe hain. To ye effect yahan par
चेन रिएक्शन की तरह कैस्केड करने लगा एंड व्हेन दीज आयंस दे स्ट्राइक द कैथोड आल्सो, ठीक है, हाई स्पीड पे मूव कर रहे हैं, दे आर स्ट्राइकिंग द कैथोड का मटेरियल आल्सो, यहां पर भी इलेक्ट्रॉन्स का फिर इजेक्शन होने लगा, ठीक है, तो जो इलेक्ट्रॉन्स हैं दे आर मूविंग टुवर्ड्स द एनोड, वेयर एज दीज पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स वर मूविंग टुवर्ड्स द कैथोड. सो दिस वॉज वॉट वॉज हैपनिंग इन द बैकग्राउंड. अब इसी को आप नोटिस करना इन दैट सेम वीडियो विच आई हैड शेयर्ड विद यू अर्लियर, ठीक है, उसमें मैं वापस से आपको एक्सप्लेन करूंगा तो और अच्छे समझ में आएगा. सो लेट्स मी टेक यू बैक टू दैट एक्सपेरिमेंट, जस्ट वन मोमेंट. ठीक है, यहां पे अब आप नोटिस करना स्टार्टिंग में क्या हो रहा है. स्टार्टिंग में यहां पर ये जो पिंक ग्लो क्रिएट हुआ, ठीक है, नोटिस करना ये पिंक ग्लो किसकी वजह से क्रिएट हुआ. दिस पिंक ग्लो वॉज बिकॉज ऑफ द गैशियस आयंस. ठीक है, यहां पर जो टाइनी अमाउंट में आयंस थे दे बिकॉज ऑफ द हाई पोटेंशियल डिफरेंस दे स्टार्टेड कोलाइडिंग विद अदर गैशियस एटम्स एंड प्रोड्यूसिंग मोर आयंस एंड उसकी वजह से ये पिंक ग्लो यहाँ पे ऑब्जर्व हो रहा है. ठीक है, अभी यहां पर क्योंकि गैस के पार्टिकल्स काफी ज्यादा हैं तो हमें कैथोड रेज यानी कि इलेक्ट्रॉन्स का इफेक्ट नहीं दिख रहा है क्योंकि यहां पर गैस के पार्टिकल्स काफी ज्यादा हैं. दे आर ब्लॉकिंग द यू नो इलेक्ट्रॉन्स देमसेल्व्स फ्रॉम रीचिंग फ्रॉम वन साइड टू द अदर साइड. ठीक है, बट अब जैसे जैसे यहां पर ये गैस को सकआउट किया जाएगा, ठीक है, प्रेशर डिक्रीज करा जाएगा, ठीक है, तो साइमल्टेनियस आपको ग्रीन ग्लो भी दिखने लगेगा. ठीक है, शायद आप देख पा रहे हो, मैं थोड़ा सा और करता हूँ. हाँ, यू कैन सी द ग्रीन ग्लो ऑल्सो नाउ स्टार्टिंग टू अपियर बिकॉज ऑफ द लो प्रेशर कंडीशंस. नाउ द इलेक्ट्रॉन्स आर ऑल्सो एबल टू पास थ्रू एंड स्ट्राइक द ग्लास वॉल्स. ठीक है, साथ में ये पॉजिटिवली चार्ज गैशियस आयंस भी हैं और इलेक्ट्रॉन्स भी हैं. पॉजिटिवली चार्ज आयंस किस तरफ मूव कर रहे हैं, टूवर्ड्स द नेगेटिवली चार्ज प्लेट दैट इज कैथोड एंड जो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स हैं दैट इज इलेक्ट्रॉन्स दे आर मूविंग टूवर्ड्स द एनोड. ठीक है, एंड जब सिग्निफिकेंटली लो प्रेशर कर देंगे हम लोग तो हमें काफी अच्छे से ये ग्रीन ग्लो ऑब्जर्व होगा. ठीक है, नाउ दोनों चीजें साइमल्टेनियसली होती हैं. ठीक है, यहां पर अब नोटिस करना, लेट मी एक्चुअली शो अनदर पिक्चर टू यू. ठीक है, सो दिस पिक्चर इज इन फैक्ट अ मोर क्लियर स्टेबल पिक्चर इन फ्रंट ऑफ यू. तो ये सेम कैथोड रे ट्यूब का सेटअप है. ठीक है, इसमें दिस इज कैथोड. ठीक है, यहां पर कैथोड है और वो परफोरेटेड है. ठीक है, परफोरेटेड मतलब उसके अंदर होल्स करे हुए हैं एंड यहां पर ये एनोड है. ठीक है, अब आप यहां पर नीचे देख सकते हो, इन दिस रीजन यू कैन सी द ग्रीन ग्लो. ठीक है, नॉट रियली ग्रीन दिख रहा है. ठीक है, बट ये ग्लो आपको दिख रहा है. दिस ग्लो इज बिकॉज ऑफ द कैथोड रेज द इलेक्ट्रॉन्स व्हेन दे आर स्ट्राइकिंग द ग्लास वॉल. ठीक है, एंड यहां पर क्योंकि ये कैथोड परफोरेटेड है तो जो गैशियस आयंस थे, ठीक है, पॉजिटिवली चार्ज्ड, दे आर एबल टू पास थ्रू दिस कैथोड. ठीक है, एंड यहां पर आपको ये पिंक ग्लो ऑब्जर्व हो रहा है. ये पिंक ग्लो किसकी वजह से, ये पिंक ग्लो इज बिकॉज ऑफ दीज पॉजिटिवली चार्ज गैशियस आयंस एंड दीज पॉजिटिवली चार्ज गैशियस आयंस दे आर कॉल्ड एज एनोड रेज. ठीक है, उस टाइम पे नहीं पता था कि दे आर मेड अप ऑफ दीज पॉजिटिवली चार्ज गैशियस आयन. ये तो हमें आज की अंडरस्टैंडिंग के बाद पता पड़ता है. ठीक है, सो ये पिंक ग्लो वॉज बिकॉज ऑफ दोज एनोड रेज और पॉजिटिवली चार्ज गैशियस आयंस. ठीक है, अब जिस तरीके से कैथोड रेज को स्टडी किया गया उसी तरीके से
एनोड रेज को भी स्टडी किया गया, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट मॉडिफिकेशंस अप्लाई करे गए एंड ये एनोड रेज इनको भी स्टडी किया गया. नोटिस करना ये एनोड रेज दे आर नॉट प्रोटॉन्स, ठीक है, दिस इज समथिंग ऑफ अ मिसकंसेप्शन दैट स्टूडेंट्स हैव. दीज एनोड रेज आर एक्चुअली द पॉजिटिवली चार्ज गैशियस आयंस, ठीक है. यहां पर आप नोटिस करोगे इन एनोड रेज को भी स्टडी किया गया और इनके बारे में पता पड़ा, ठीक है, यहां पे नोटिस करना इनके बारे में पता पड़ा दैट इनका जो क्यू बाय एम रेशियो है वो काफी छोटा है एज कंपेयर टू कैथोड रेज. कैन यू गेस व्हाई दैट विल बी स्मॉल? बिकॉज द मास वैल्यू वाज मच मच लार्जर, ठीक है. आज हमको पता है ये, उस टाइम पे नहीं पता था, बट आज हमको पता है बिकॉज द मास ऑफ द गैशियस आयंस इज मच मोर देन दैट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है. देन अनदर इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दीज एनोड रेज वॉज दैट दे वर डिपेंडेंट ऑन द टाइप ऑफ गैस दैट वॉज टेकन इन साइड द ट्यूब, ठीक है. कैथोड रेज तो कैसा था? कैथोड रेज का चार्ज अपॉन मास वैल्यू वॉज इनडिपेंडेंट ऑफ द type of gas taken, of the type of electrode material that was taken, उस सब से independent था. But anode rays का Q by M ratio was dependent upon the type of gas taken. And वो आएगा भी सही क्योंकि अब हमें पता है that the anode rays were made up of these positively charged gaseous ions only. ठीक है. And different different gases का डिफरेंट डिफरेंट क्यू बाय एम वैल्यू लिया गया, ठीक है. डिफरेंट गैसेस का डिफरेंट क्यू बाय एम वैल्यू लिया गया तो मैक्सिमम क्यू बाय एम वैल्यू आया ऑफ हाइड्रोजन गैस बिकॉज इट वॉज द लाइटेस्ट. तो जो एम वैल्यू है वो सबसे कम था उसका, उसका डिनोमिनेटर कम होने की वजह से क्यू बाय एम वैल्यू ज्यादा आया. एंड दिस पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल ऑब्टेन्ड फ्रॉम हाइड्रोजन गैस, ठीक है, that was considered to be like a fundamental positive charge. ठीक है, हम लोग उसको प्रोटॉन नाम दिए बहुत later. ठीक है, later, much later, Rutherford coined the term proton. But out of different different gases का positively charged ion, जो hydrogen का ion था H plus, that was something which was given the status of a fundamental positive charge. Okay, so basis these experiments, the cathode ray tube experiment and the modifications to those experiments, we were able to figure it out that atom overall neutral hai but is made up of something negatively charged and something positively charged. And by doing this kind of an experiment, by doing this kind of a setup, we are able to separate them out. The negative particles form the cathode rays and the positive particles, ठीक है, which were actually, यहाँ पे वापस से ध्यान से notice करना, not protons, they were actually positively charged gaseous ions, they form the anode rays. ठीक है, सो विद दिस हमें एक नेक्स्ट क्वेश्चन सामने आता हुआ नजर आया कि इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन कैसे प्रेजेंट हैं इनसाइड द एटम. ओवरऑल एटम न्यूट्रल है बट बिकॉज ऑफ डूइंग दिस एक्सपेरिमेंट वी आर एबल टू सेग्रीगेट दिस पॉजिटिव एंड नेगेटिव पार्ट ऑफ इट. हाउ आर दे प्रेजेंट? एंड दैट लेड टू अ क्वेश्चन which was what we are going to now look into, that is the structure of atom. ठीक है, इलेक्ट्रॉन की कहानी अभी खत्म नहीं हुई है. इलेक्ट्रॉन की कहानी में थोड़ा सा और मैं आपको बताना चाहूंगा through this experiment called as Millikan's oil drop experiment. But before that, हाँ, I'm sure आप लोगों के थोड़े बहुत और doubts इकट्ठा हो गए होंगे, कुछ doubts answer भी हो गए होंगे. So let me do a quick session of discussing those doubts. जिसको doubt नहीं है आप please अपना hand नीचे कर लो. हाँ बोलो आर्यन.
हाँ सर हाँ तो फिर स्टार्टिंग में जो मेटल फॉइल डाला था उस ट्यूब के बीच में, फिर टू ऑल दी इलेक्ट्रॉन्स पास थ्रू इट और लाइक ओनली सम अ परसेंटेज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पास थ्रू? वेल वहां पर तो कैलकुलेट करना नहीं था एंड इट इज सेफ टू से दैट मोस्ट ऑफ देम मे बी गोइंग थ्रू, सम ऑफ देम माइट नॉट, सम ऑफ देम माइट गेट डिफ्लेक्टेड और गेट ब्लॉक्ड. ठीक है हाँ बोलो दिशांक. सर मुझे ये क्या ये कॉन्सेप्ट नहीं समझ आया, क्या बोलते हो चार्ज बाय मास रेशियो, कैन यू प्लीज टेल व्हाट इज चार्ज बाय मास, मतलब आई एम लिटिल बिट कंफ्यूज्ड. मतलब चार्ज इज अ फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर, मास इज अ फंडामेंटल प्रॉपर्टी ऑफ मैटर, राइट? तो यहां पर जो ये कैथोड रे ट्यूब पार्टिकल्स, ठीक है, यहां पर आप नोटिस करना, सबसे पहले यहां पर ये जो कैथोड रेज हैं उनके बारे में ये समझा गया कि दे आर एबल टू प्रोड्यूस मैकेनिकल मोशन. ठीक है, तो ये माना गया कि कैथोड रेज आर मेड अप ऑफ सर्टन पार्टिकल्स. ठीक है, मतलब उनका कुछ तो मास होगा. देन उसके बाद में ये इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करा गया और ये पार्टिकल्स डिफ्लेक्ट हुए. ठीक है, रेज डिफ्लेक्ट हुई, तो मतलब ये भी कंक्लूड किया गया कि ये जो पार्टिकल्स हैं इनके पास चार्ज भी है, राइट? तो अब ये चार्ज और मास फिगर आउट करना था कि क्या है. हाउएवर उस टाइम पर इतना सोफिस्टिकेटेड तरीका नहीं था कि यू नो इनका अलग से चार्ज और अलग से मास निकाल पाए. The best that was available was J.J. Thomson's mass spectrometry technique, which couldn't give absolute value of charge or absolute value of mass, but could give the charge upon mass ratio. कैसे? उसके पीछे का maths आपको नहीं figure out करना है अभी. It was जो मैंने superficial background दिया आपको, electric field and magnetic field का force balance करना होता है on these charged particles and then solve करना होता है and you get the Q by M value. ठीक है? सर मुझे फर्स्ट वाले में डाउट था, कैथोड का डायग्राम. सर इसमें अभी जब वैक्यूम रहता है तभी भी ग्रीन ग्लो क्यों दिखता है, क्योंकि तभी तो कोई आयंस नहीं रहते ना अंदर. तो दोज आर सम ट्यूब्स व्हिच आर डिजाइन अलग से, दे आर कॉल्ड एज वैक्यूम ट्यूब्स और थर्मोइनिक एमिशन बेस्ड ट्यूब. ठीक है, सो यहाँ पर जो ये थर्मोइनिक एमिशन बेस्ड ट्यूब रहती है, तो उसमें क्या करते हैं, ये जो कैथोड का मटेरियल होता है ना उसको हीट अप कर देते हैं. ठीक है, एंड हीट करने से, ठीक है, यहां पर हमें एनर्जी प्रोवाइड करनी है. ठीक है, अब वो एनर्जी मैंने हीट के फॉर्म में प्रोवाइड करी, तो उससे क्या होगा, यहां पर ये इलेक्ट्रॉन्स इजेक्ट हो जाएंगे एंड फिर मैं ये हाई पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई कर रहा हूं. तो अपॉन अप्लाइंग दैट हाई पोटेंशियल डिफरेंस दीज रेज स्टार्ट टू ट्रैवल टुवर्ड्स द ऑपोजिट चार्ज प्लेट एट हाई स्पीड्स. ठीक है, एंड व्हेन दे आर गोइंग टू स्ट्राइक द ग्लास वॉल्स दे आर गोइंग टू प्रोड्यूस दैट ग्लो. ठीक है, तो ये जो मॉडर्न डे कैथोड रे ट्यूब्स होती हैं जिनको हम लोग वैक्यूम ट्यूब्स भी बोलते हैं, ठीक है, इनमें दे आर, पहले तो क्या था, पहले तो ये लो प्रेशर क्रिएट करना भी अपने आप में चैलेंज था क्योंकि लाइक पंप्स का तो मैकेनिकल लिमिटेशन था. ठीक है, बट टुडे वी कैन क्रिएट वेरी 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 लो प्रेशर्स आल्सो, ऑलमोस्ट वैक्यूम इनसाइड द ट्यूब एंड उसके अंदर फिर ये थर्मोइनिक एमिशन का प्रिंसिपल यूज करके कैथोड रेज प्रोड्यूस किए जाते हैं. सर और जो एक्सरे और यूवी रेस निकल रहे वो कैथोड से निकल रहे हैं ना? नहीं नहीं, वो तो कैसा होता है जब ये स्ट्राइक करते हैं, मतलब यहाँ पे वो मल्टीपल सोर्स हो सकते हैं उनके. ठीक है, दे कुड बी बिकॉज ऑफ द मटेरियल ऑफ इलेक्ट्रोड्स यहाँ पर जब स्ट्राइक हो रहे हैं. यस सर. ठीक है, पार्टिकल स्ट्राइक हो रहे हैं, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पर जो बीच में गैस प्रेजेंट थी, ठीक है, उनसे भी एक्स रेज यूवी रेज निकल सकते हैं, तो उनके मल्टीपल सोर्स हो सकते हैं. एक्चुअली इसी टाइम पर, ठीक है, अराउंड दिस टाइम एक्स रेज ऑल्सो गॉट डिस्कवर्ड थ्रू दिस एक्सपेरिमेंट ओनली.
डिस्कवरी एक्चुअली इसी टाइम पर हुआ था एंड रेडियो एक्टिविटी की स्टडी भी इसी के साथ में शुरू हुई थी बीटा रेज अल्फा रेज एंड ऑल ऑफ दैट तो ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एरा था फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द डायरेक्शंस इन व्हिच फिजिक्स वाज ब्रांचिंग ठीक है उसके पहले तो ऐसा इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म छाया हुआ था ओके सर सर ओके ओके बोलो निनाद ये डाउट सर हाँ हाँ बोलो हाँ सर ये डाउट था अगर हम लोग एक नोबेल गैस रखेंगे मतलब गैस देन ये एक्सपेक्ट होगा क्या हाँ हाँ बिल्कुल होगा कोई दिक्कत नहीं है इवन विद नोबेल गैस में फ्री आयंस थोड़ी नहीं नहीं हो सकते ना व्हाई डू यू थिंक सो मतलब जैसे हीलियम गैस है ठीक है उसको आप सफिशिएंट एनर्जी प्रोवाइड करके उसका भी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो सकता है ना ऐसा थोड़ा पॉसिबल है कि उसमें से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट ही नहीं हो सकता थोड़ा ज्यादा एनर्जी का रेडिएशन लगेगा बट हो सकता है ओके सर थैंक यू हाँ बोलो हाँ So, sir, what is meant by the effect on photographic plates? Effect of photographic plates is जैसे मैंने आपको बताया ना कि यहाँ पे मान लो जैसे ये था जिंक सल्फाइड की प्लेट लगाई ना तो वहां पर ऐसे एक शार्प ग्लो दिखता है That means जहां पर पार्टिकल स्ट्राइक कर रहे होंगे वो आपको क्लियरली दिखेगा तो डिफ्लेक्शन ऊपर हुआ नीचे हुआ वो भी आपको इजिली दिखेगा अच्छा फॉर द रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स आई एम डन विद द लेक्चर इन द सेंस आई एम नॉट गोइंग टू टीच एनीथिंग न्यू सो इफ यू डोंट हैव डाउट्स यू कैन लॉग आउट ऑफ द क्लास गो हैव ब्रेकफास्ट ब्रश योर टीथ टेक अ बाथ इफ यू विल लाइक आई एम अज्यूमिंग कोई भी बच्चा यहाँ पर नहा के नहीं बैठ रहा होगा देर आर वेरी फ्यू स्टूडेंट्स हु डू दैट ठीक है सो यू कैन लीव द क्लास आई एम जस्ट टेकिंग डाउट्स आई एम नॉट गोइंग टू टीच एनीथिंग न्यू एक्सक्यूज मी सो हाँ बोलो अमरते सो व्हाई डू वी यूज ओनली लाइक व्हाई डू वी मेक इट लेस प्रेशर ओनली सर वी कैन डू द सेम थिंग विद हाई प्रेशर आल्सो मैंने बताया ना वो वाला पार्ट जहां पर लाइक स्टार्टिंग में पिंक ग्लो दिख रहा था ओनली व्हेन यू रिड्यूस द प्रेशर यू वर एबल टू सी द इलेक्ट्रॉन्स रीचिंग द अदर साइड एंड स्ट्राइकिंग द ग्लास वॉल्स एंड क्रिएटिंग दैट ग्रीन ग्लो अदरवाइज उसमें हाई प्रेशर पे तो क्या इतना सारा एयर के पार्टिकल्स गैस के पार्टिकल्स मॉलिक्यूल्स रहेंगे दैट दे विल नॉट प्रोवाइड द you know way to these cathode ray or electrons to reach the other side but sir if we apply more voltage then is it possible voltage aap apply kar rahe ho but the path is blocked by all these particles that are there no but sir like won't they also get ionized those are air particles ho hi rahe na that is what the pink glow is about it's about yes sir and so one more thing aha So, like in that thin foil sheet paper example, so what makes you think that the electrons are going through it and not like colliding with it and then energizing another electron and that's going through it? Well, it is a possibility. It's a possibility, but us time par to yehi conclude kiya gaya ki theek hai, they are able to penetrate through. So they are different from light rays. ठीक है इसके अलावा और कोई conclusion नहीं बनाया. So what make them what make them thin? So, because when light rays were passed through a thin foil of metal, they weren't able to pass through. Like you couldn't see the, let's say, आपने एक तरफ से red laser beam throw करी और thin foil लगाया उसके सामने, तो उसके पीछे फिर कोई screen पर red spot नहीं बनेगा. You won't see that spot because that foil would have blocked the red light. ठीक है? वैसे यहाँ पर देवर थिंकिंग कि अच्छा ये ग्लो आ रहा है जिस वजह से कुछ रेज की वजह से तो उसको ब्लॉक कर देते हैं ठीक है बट दैट थिन फॉइल शीट वाजंट एबल टू ब्लॉक इट दैट मींस इट इज नॉट दैट सेम एज लाइट रेज इट इज समथिंग डिफरेंट लेट्स अंडरस्टैंड इट मोर यस सर ठीक है ऑलराइट बोलो रूपेश To write everything about these experiments in our notes. नहीं नहीं जितना मैंने ये बताया है इतना यहाँ पे लिखा हुआ है उतना क्रिस्पली लिख लो कोई दिक्कत नहीं है तो जस्ट
लाइक डिस्कशन को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए टू प्रूव योर क्यूरियस माइंड्स वी डू इट इन अ डिटेल्ड मैनर. ओके सर, एंड आई हैव अ डाउट इन दिस इमेज ओनली सर, सो इज दिस आर दे एक्चुअली पासिंग थ्रू इट or the black thing is the just the shadow and other are the normal rays coming? Ha, shadow hai na ye. So sir, how are we concluding that it is passing through, because it is passing through the gaps only, not through the main foil? Nahi, wo to maine ye pehla modification tha, ye dusra modification tha jab maine yahan par let's say thin foil place kar diya, to tab uske through ja raha tha. ठीक है, हाँ बोलो वंश. यस सर, आर यू एबल टू हियर मी? या यस सर, आई हैव टू डाउट्स. फर्स्ट ऑफ ऑल सर, इफ देयर इज नो स्क्रीन लाइक फ्लोरोसेंट और दैट जिंक सल्फाइड, देन आल्सो वी गेट अ ग्रीन लाइक लाइट. वी डू सर, डू वी गेट? या वी डू सर, बट इट वुड बी लाइट लाइक not so strong that way. So the other doubt is that can you please go to that anode ray speech? So in that why are you telling like they are not protons? They are not, because yahan par jaise maine aapko bataya na that how these anode rays are created, these are positively charged gaseous ions. Yahan par jo gas ke particles present the, theek hai, for example maan lo you had say नाइट्रोजन गैस इनसाइड, ठीक है, तो नाइट्रोजन गैस के ऊपर कोई पार्टिकल आके स्ट्राइक करा, ठीक है, तो इससे ठीक है हो सकता है कि नाइट्रोजन के मॉलिक्यूल में से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो गया हो और ये नाइट्रोजन का आयन बन गया हो सकता है कि बॉन्ड भी ब्रेक हो गया हो. ठीक है सर, देन इन द पोस्टुलेट इट इज टोल्ड दैट आफ्टर मच टाइम दे वर कॉल्ड प्रोटॉन्स ओनली. वो सिर्फ हाइड्रोजन के जो पार्टिकल था ना, जो हाइड्रोजन गैस का पार्टिकल था एच प्लस. Okay sir, particularly that only H+. क्योंकि इसको fundamental माना गया ना, मतलब जैसे different different gas के different different positively charged particles आए, उसमें से जो सबसे fundamental था, जिसका mass सबसे कम था, जिसका Q by M value सबसे ज़्यादा था, वो hydrogen gas का particle था, तो उसको बोला गया कि अरे ये building block होगा, ये fundamental होगा, तो इसको हम लोग fundamental positive charge मान के रखते हैं, और बाद में फिर इसका नाम फिर proton रखा गया. Okay sir, understood. Sir, one more thing. Yes sir, can you please tell that how the EM by value was derived, that 1.71? I won't. We'll not get into that derivation. आपको बाद में आप करोगे class 12th में, when you study electric field and magnetic field, you will study what electric field is, what magnetic field is, उसके वजह से क्या electric force होता है, क्या magnetic force होता है, क्या उनका magnitude होता है, क्या उनका direction होता है, and then you will be able to do that balancing and then work on this. Okay sir. Thank you, sir. All right. Thank you, sir. Sir, can you scroll a little to the next figure? Yeah. Ah, yes, sir. Sir, in this, the anode rays, why do they extend beyond the cathode also? Perforate kara hua hai na. Cathode mein chhed kare hai, hole kare hai. So they but are sir, high speeds. It gets attracted towards the cathode only, you know, so rukna chahiye na cathode. Na, but then they have a really strong momentum also, so they are carried forward as well. ठीक है, ये मान लो यहाँ पर positively charged particle था, वो एकदम high speeds पे आ रहा है, but पता पड़ा यहाँ तो hole है, तो वो pass कर गया. अब वो deaccelerate हो रहा होगा, but जा तो रहा ही है ना, deaccelerated way में जा रहा होगा, but जा तो रहा है. Yes sir. And sir, one more doubt, sir, why doesn't the paddle wheel work with photons? Photons maybe are too you can say less in terms of the heating effect or momentum transfer that they can generate. But sir, we concluded that it's not because of the momentum transfer, it's because of the heating effect. वो heating effect भी नहीं कर पा रहे होंगे ना इतना. Okay sir. ठीक है, वैसे use होता है, मतलब आपने थोड़ा बहुत अगर ऐसे just out of curiosity देखा होगा तो ऐसे वॉयेजर मिशन या उसके बारे में ऐसे सुना होगा, पढ़ा होगा, तो लाइक दे आर ट्राइंग टू मेक स्पेसशिप्स व्हिच कैन बी ड्रिवन बाय रेडिएशन. यस सर. तो वो वर्क करता है, बट अभी यहाँ पर तो इतना एयर रेजिस्टेंस है कि वो वर्क ही नहीं कर रहा. हाँ
स्पेस में जहां पर वैक्यूम है इट इज पॉसिबल. ओके सर, थैंक यू. ठीक है, ऑल राइट देन. ठीक है, मैं एक और डाउट लूंगा, लास्ट किसका है. हाँ बोलो रोहन. तुम्हारी आवाज नहीं आई रोहन. ओके आदित्य आप बोलो. यस सर, आपने बोला था कि वो एक्सरे को यूज करके वो आयन और इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होते हैं, सो वो पार्ट समझ नहीं आया था. वो बस इतना सा था दैट जब भी कोई आपके सामने ऐसे नेचुरली अकरिंग सैंपल ऑफ एयर है, ठीक है, गैस पार्टिकल्स हैं, तो उसमें मिलियंस एंड बिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ एटम्स मॉलिक्यूल्स होंगे. उसमें से हो सकता है कि कुछ एटम्स रेडिएशन से इंटरैक्ट करके आयंस बना दें. ठीक है, इट इज अ वेरी वेरी फेंट चांस, बट बिकॉज इतने सारे एटम्स हैं तो दैट फेंट चांस ऑल्सो लीड टू सम सक्सेसफुल केसेस जहां पर रेडिएशन, रेडिएशन क्या होता है, रेडिएशन इज बेसिकली एनर्जी, राइट, दैट स्ट्राइक्स द एटम्स एंड प्रोवाइड्स एनर्जी टू द इलेक्ट्रॉन टू ओवरकम द अट्रैक्टिव फोर्स एंड गेट आउट ऑफ द एटम. ओके सर. और सर ये जो चार्ज बाय मास का रेशियो है ये न्यूमेरिकल्स में यूज होता है, मतलब या फिर जस्ट फॉर स्टेटिंग? हाँ, अभी के लिए आपको ये वैल्यू याद रखनी है, 12th क्लास में जब आप फिजिक्स पढ़ोगे ना तब आपको ये निकालने का तरीका भी बताएंगे. ओके थैंक यू सर. ठीक है चलो, ऑल राइट, आज का यहीं पर क्लोज करते हैं गाइस सेशन. मेरा भी एक और सेशन है जस्ट इसके बाद में, सो आई ऑल्सो नीड अ क्विक ब्रेक इन बिटवीन एंड देन वी विल रिज्यूम फ्रॉम हेयर ओनली. ठीक है चलो, आई विल शेयर दीज नोट्स एज वेल एज द रिकॉर्डिंग. ठीक है, थैंक यू गाइज, टेक केयर, बाय बाय.